तो पोयम है कि नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नंगे से शरीर पे नया कपड़ा पहनाते थे। होली दिवाली की समझ ना थी पर फिर भी मेरे साथ मनाते थे। घर में खाने के वादे थे पर एफडी में पैसा जोड़ रहे थे। उनके खुद के सपने अधूरे थे पर मेरे लिए नए सपने बुन रहे थे। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त कटा साल बढ़ा पर तब भी सब अनजान था, मैं फिर भी उसकी जान था। सुबह सुबह तक गोद में खिलाते, झूले में झुलाते, फिर दिन में कमाते, शाम में चले आते। कभी खुद से परेशान तो कभी दुनिया के सताए थे। एक डैडी ही थी जो मुझे रोते रोते को हंसाते थे। अल्फाजों से तो गूंगा था मैं पर वो मेरे हर इशारे समझ रहे थे। मैं खुद इस बात से हैरान हूँ आज कि कल वो मुझे किस तरह समझ रहे थे। डैडी तो छोड़ो यार, अभी दाव भी निकला ना था पर वो मेरी हर फरमाइश को पूरा कर रहे थे और मैं भी उनके लाड़ प्यार में अब ढलने लगा था। घर से वो ना निकलना जाए, अब उनके कदमों पे नजरें रखने लगा था। और मुद्दे तो हजार थे और बाजार में उनके पास, पर कब ढल जाएगा सूरज, उनको भी इसका इंतजार रहता था। और मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। जब होती थी दस्तक तो वॉकर से झांकता रहता था। देख के उनका चेहरा मैं दूर से चिल्लाता था। जो भी इशारा मुझे आते थे उनसे उन्हें अपने करीब बुलाता था। वो भी छोड़ छाड़ कर सब कुछ मुझे सीने से लगाते थे। कभी हवा में उछालते, कभी करतब दिखाते थे। मेरी एक ख्वाहिश के लिए कभी हाथी तो कभी घोड़ा बन जाते थे। और सो सकूं रात भर सुकून के साथ, इसलिए पूरी रात एक करवट में गुजारते थे। वक्त कटा साल बढ़ा पर वो बचपना शायद अब सो चुका था और मैं जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था। चाहे वो फिर खुद बिन पंखे के सोना हो या मुझे हवा में सुलाना, या फिर दिवाली पर खुद पुराने कपड़े पहनना हो या मुझे नए कपड़े दिलाना। वो बचपन था जो गुजर गया, वो रिश्ता था जो सिकुड़ गया और मैं उस कुर्बानी के बोझ को उठा नहीं पाया। इसलिए वो प्यार और परवाह मैं कहीं दूर छोड़ आया। नई जगह, नए लोग, नए नए चोचलों की हवा अब मुझ पर पड़ने लगी थी। अपने डैडी की हर नसीहत अब मुझे एक बचपना लगने लगी थी। काम जो मिल गया था, पैसा जो कमाने लगा था, क्या जरूरत है डैडी को ये करने की, ये सोच मुझ में अब पड़ने लगी थी। और उधर मेरे डैडी बेचैन थे मेरी चिंता में कि कुछ पल तो साथ बैठ जा बेटा, बस यही था उनकी फरियाद में। वक्त कटा साल बढ़ा, अब घड़ी का काटा फिर पलट चुका था। कल तक मैं किसी का बेटा था, आज एक बेटी का बाप बन चुका था और हसरत की स्वेटर मैं भी बुनने लगा था। कल क्या करेगी मेरी बेटी, मैं भी यही सोचने लगा था। तब मुझ में एक जज्बात उमड़ने लगा था, जिस जज्बात से मैं हमेशा अनजान था कि कल क्या गुजरी होगी मेरे पिता पे। अब मुझे ये समझ आने लगा था। बेलोज मोहब्बत की मूरत होते हैं पिता, जो लफ्जों में ना बुना जाए और कलमों से ना लिखा जाए। वो होते हैं पिता जो रोते हुए को हंसा दे और खुद को मजूर बना के तुम्हें खड़ा कर दे। वो होते हैं पिता। एक शायरी के माध्यम से एक मैसेज है आप सभी के लिए कि एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा, कि एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मशरूफ तुम थे, उम्रदराज वो होगा जिसकी उंगली के सहारे पकड़ के चला करते थे, आज वही छड़ी का तलबगार होगा। जिसके सदके में जी रहे हो आज, कल वो ना रहे तो क्या होगा। पर अभी वक्त बचा है कुछ खास तुम्हारे पास, तब तक जब तक पिता का साया तुम्हारे साथ होगा। और जन्नत के तलबगार हो तो सीने से लगा लेना, क्योंकि वही कल जन्नत का सरदार होगा। सब गिले शिकवे मिटा के चिपक जाना उन्हें, क्योंकि आज तो पिता है पर वो कल तुम्हारे साथ ना होगा, पर वो कल तुम्हारे साथ ना होगा। थैंक यू। Thank you, Sagar. That was really touching. Fathers often remain the unsung heroes in our lives, and this poem reminded us of their unconditional love.